ये है दुनिया की सबसे खतरनाक सड़क, क्योंकि इस सड़क के बीच में एक बोलर्ड और ऊपर एक हथौड़ा इस तरह से लगा हुआ है कि वो हर समय घूमता रहता है। अगर कोई भी इस सड़क पर गाड़ी चुरा कर ले जाएगा, उस गाड़ी को मशीन पापड़े बना देती है। लेकिन कौन सी गाड़ी चोरी की है, चलिए देखते हैं। लगता है यही गाड़ी चोरी की है। इसकी तो आज पापड़े बनेगा। पर उसे देखने से पहले मुझे पता है आप मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब नहीं करोगे, फिर भी दिल से दुआ करते हैं, भगवान जो भी मेरा यह वीडियो देख रहा है उसका माता पिता को हमेशा स्वस्थ और सुखी जीवन दे। अगर आप अपने माता पिता को दिल से प्यार तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।